पाणीपाग को नहीं आसला एक बड़ रिपोर्ट माड़ी आसुची बात्या जवाद ओडिशा प्रति रही विपद आशंका तेबे यहाकु नहीं कौन रही संपूर्ण रिपोर्ट जानिबा चाहूले सब्सक्राइब करिनंतु ओडिया टीवी दुनिया को एवं पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टिकु प्रेस करिनंतु। तेबे दक्षिण अंडमान सागर में आसंता 29 तारिख में सृष्टि होगा लघुचाप बलय अधिक घनीभूत हो बंगोपसागर में बात्यार रूप नेबार आशंका रही। डिसेम्बर 3 तारिख सुधा यह भीषण बात्यार रूप नहीं ओडिशा और पश्चिम बंग समेत बांग्लादेश क्षयक्षति करें बोली पाणीपाग विभाग पक्षर आशंका जदि यही लघुचाप बात्यार रूप निए तेबे तार नाम रहिबो जवाद। भारतीय पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान अनुसार आसंता 48 घंटा भितर यह लघुचाप बलय अधिक स्पष्ट हो पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति करिबो। डिसेम्बर 3 तारिख बेलू यह अधिक घनीभूत हेबो। यहाँ पर 24 ରୁ 48 घंटा मध्य भीषण बात्यार रूप नेबार आशंका रही। सेहीपरि स्काईमेट वेदर सर्विस पूर्वानुमान अनुसार यह लघुचाप अधिक घनीभूत हेबा पई परिवेश पूरा अनुकूल रही। सामुद्रिक तापमात्रा और पवनर गति को मध्य यह लघुचाप को अधिक घनीभूत कराइबारे सहायक हेबो। अंडमान सारे आसंता सप्ताह लघुचाप बलय सृष्टि होबार आशंका रही जहाँकि बात्यार रूप नहीं ओडिशा और बांग्लादेश और उत्तर पूर्व भारत को प्रभावित करिबारे संभावना रही बोली कहुछि। तेबे विभिन्न पाणीपाग संस्थार आकलन कहूछि जे बात्या पई उपयुक्त पाग नवेम्बर 30 रु डिसेम्बर 3 मध्य बंगोपसागर देखा मिलिबो एवं अन्य मॉडल अनुसार लघुचाप सृष्टि होबा परे यह अंडमान सागर रु दक्षिण बंगोपसागर आड़े गति करिबो। एहा परे यह घनीभूत आरंभ हेबो एवं घनीभूत अवस्था यह उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी केंद्रीय आंध्र प्रदेश उपकूल आड़े जीव। तेबे यह अधिक भयंकर हेबो नहीं। एही सिस्टम सह घंटा प्रति 83 किलोमीटर बेगरे पवन रहबो। एहार अर्थ केवल घूर्णिझड़ सृष्टि हेबो और यह भीषण रूप नेबो नहीं। तेबे INCOIS रो आकलन अनुसार संभाव्य बात्या कृष्णा और पूर्व गोदावरी मझिरे डिसेम्बर 4 रे माड़ हेबो। ECMWF मध्य कहिछि जे डिसेम्बर 4 तारिख मध्यरात्र रे बात्याटी कृष्णा और गोदावरी जिल्ला रे माड़ हेबार यथेष्ट आशंका रहिछि। तेबे एक्सेस G3 और NCEP-GFS रो आकलन किछि ओलटा कथा कहिछि। एही दुई संस्था कहिसंती बात्या आंध्र प्रदेश उपकूल आड़े जीवो। एहा परे सेठारु दिग बदलाई उत्तर पूर्व दिग अर्थात ओडिशा उपकूल को आसीबो। ओडिशा देई एहा डिसेम्बर 4 और 5 तारिख मध्य पश्चिम बंगर 24 प्रगण में लैंडफॉल करिबो। उत्तर पश्चिम दिगरु प्रभावित पवन ही बात्या को पश्चिम बंग और बांग्लादेश आड़ को नहीं जीवो बोली एक्सेस G3 एवं NCEP-GFS आकलन करिछि। तेबे ओडिशा उपरे प्रभाव बात्या प्रभाव रे डिसेम्बर 3 तारिख रु ओडिशा रे वर्षा आरंभ हो जिवो। 4 तारिख सकाळ सुधा भुवनेश्वर और कटक रे मध्यमरु प्रबल वर्षा आरंभ हो जिवो। 4 तारिख रे अधा राज्य रे प्रबल वर्षार आशंका रहिछि। मयूरभंज और केउंझर रे भी वर्षार आशंका रहिछि। पुरी रे सबुठारु अधिक वर्षा होई पारे। डिसेम्बर 5 रे पूरा राज्य रे मध्यमरु प्रबल वर्षार संभावना रहिछि। NCEP कहिछि जे 24 घंटा रे 50 रु 100 मिमी वर्षा होई पारे किंतु भारतीय पाणीपाग विभाग रु 40 रु 77 मिलीमीटर वर्षा बोली सूचना दैछि। डिसेम्बर 6 रे संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल जिल्ला रे प्रबल वर्षार आशंका रहिछि। उपकूल जिल्ला रे डिसेम्बर 4-6 मध्य प्रबल वर्षा घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगरे पवन बोही परिबो। तेबे NCEP-GFS आकलन अनुसार राजधानी भुवनेश्वर डिसेम्बर 4 रे प्राय 70 मिलीमीटर वर्षा हो पारे। 4 और 5 तारिख रे पवनर बेग बेले बेले 30 ରୁ 57 किलोमीटर रहिबो। 3 तारिख रे ही आकाश मेघाच्छन्न हो जिवो। तेबे माड़ी आसुची बात्या जवाद। तेबे आगो को एही जवाद बा साइक्लोन रो कोन रहबो अपडेट जानिया पई चाहूतले सब्सक्राइब करिनंतु ओडिया टीवी दुनिया को वीडियो को लाइक शेयर करंतु। से पर्यंत मु रहिली नमस्कार।